दोस्तों, यदि आपका बच्चा 6 महीने से छोटा है और उसको सर्दी खांसी हो गई है, तो एक आसान सा घरेलू उपाय मैं आपको बताता हूं, जिसको करने से आपको कोई दवाई देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप जायफल लीजिए, जायफल को हल्के से पत्थर पर उसको घिसिए पानी के साथ में और बच्चे के पैर के तलवों पर उसको लगा दीजिए। आप देखेंगे कि जायफल जो होता है वो उष्ण प्रवृत्ति का होता है और उसको लगाने से बच्चे की सर्दी खांसी में तुरंत आराम होता है और इससे बच्चों को राहत मिलती है, जिससे कि उनको सांस लेने में भी जो दिक्कत आ रही है, नाक ब्लॉक हो रही है, इस चीज में भी बच्चों को तुरंत आराम मिलता है। यदि आप ये उपाय करके देखेंगे तो आपके बच्चे को जरूर फायदा होगा। जय हिंद।